अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं। तो आज हम ज़रा जा रहे थे ये रावल डैम की बैक साइड की तरफ, तो हमने कहा चलें आपको भी सैर करवाते हैं। जो कम लोगों को पता है वो जगह, वो ये चकशजात से साइड पिछली साइड से जाएं तो रास्ते में आती है, बनीगाला की साइड पर जाती है, रास्ते में आती है। तो हमने कहा चलें आपको भी सैर करवाते हैं। तो अच्छी जगह पर बारिश लग गई, आज बारिश लगी हुई है अभी। चलें देखते जाएं। ये देखिए ये सारा क्या मंजर है आज बारिश का। हर चीज धुली निखरी अच्छी लग रही है। ये देखें फिश पड़ी है, फिश की है नर्सरी है, ये नर्सरी है, इतनी अच्छी लग रही है। ये फिश देखें, फिश का ढेर यहाँ पे लगा होता है। सब लोग यहीं से फिश खरीदते हैं क्योंकि ताज़ा ही आती है, डैम की होती है इसलिए ताज़ा फिश आती है। ये यहाँ पे बैठे होते हैं शकरकंदी वाले भी लगा के, लोग चलते फिरते खाते पीते एंजॉय करते जाते हैं। आज तो वैसे भी मौसम ज़रा अच्छा है, उसमें ज़्यादा ये चीज़ शकरकंदी का इस्तेमाल कर रहे हैं लोग, फिश ले रहे हैं। यहाँ पे सारी वैरायटी फिश की होती है। चलें आज का मौसम बहुत अच्छा है और आज के मौसम में हम आएंगे अपने व्यूअर्स को डैम की बैक साइड पे, जो बहुत कम लोगों को पता है। और अक्सर लोग यहाँ पे आते हैं मछली के शिकार के लिए, तो वो भी बेहतरीन जगह है मछली के शिकार के लिए। जो लोग मछली का शिकार करना चाहते हैं वो लोग आए इधर, शिकार कर सकते हैं यहाँ पे इजीली, कोई मसला नहीं है। हम जा रहे हैं, हम आपको दिखाते हैं जगह, और आप लोग भी विजिट कीजिएगा। हाँ, वहाँ पर डैम में से लोग ताज़ा मछली पकड़ते हैं ना, शौकिया, तो करते हैं शिकार, अच्छा लगता है लोगों को। चलें हम भी कभी कभार जाते हैं। ये बनीगाला का बोर्ड लगा हुआ है। रावल डैम चौक से आएंगे चकशजात वाली रोड पे, इधर आएंगे तो 1-2 किलोमीटर के बाद ये बनीगाला का बोर्ड लगा हुआ है। यहाँ से आप लोग इंटर हो जाए और यही रास्ता आगे जाता है डैम को, डैम की बैक साइड को। खूबसूरत है ये जगह, ये सब्जा लगा हुआ है, लोगों के खेत हैं। ये देखें इस तरफ भी हैं, कभी चलेंगे उधर किसी ने अपने खेत में गोभी लगाई हुई है, सही अच्छी। तो ये देखें वैसे भी बारिश के बाद तो सब कुछ निखर गया है, साफ नजर आ रहा है सब। ये यहाँ भी फिश लगा के बैठे हैं थोड़ी सी। ये देखें कितना बहुत ही प्यारा मंजर है इधर का। हाँ, वाकई आज मंजर बहुत अच्छा है, अच्छा लग रहा है सब। हमने भी कहा चले जाते हैं ज़रा, ये बाहर आ गए हैं, हमने कहा आपसे भी शेयर करते हैं, आपको भी दिखाते हैं। ये देखिए जी हम पहुँचने वाले हैं। हाँ, रावल डैम के करीब, रावल डैम की बैक साइड के करीब एक लेक व्यू है। हम उतरते हैं गाड़ी से, आपको दिखाते हैं। बारिश तो लगी हुई है लेकिन फिर भी आपको दिखाते हैं। ये रास्ता जाता है जी नीचे डैम की तरफ। ये रास्ता
पे लोग बैठ के शिकार करते हैं। यहाँ पे यहाँ से रोड थोड़ी सी टूटी फूटी है। हाँ बिल्कुल, यहाँ पे किसी को इतना कारा रोड वगैरह बना दें, लोग आसानी से आ जाए। कीचड़ ही कीचड़ है फिलहाल तो, बहरहाल चले। ये जो डैम स्टार्ट हो गया, आपको नजर आ रहा होगा। आज वैसे लोग तो नहीं है, आज लोग नहीं है, आज बारिश लगी हुई है, बारिश भी लेकिन लगी है। आम दिनों में लोग यहाँ पे शिकार कर रहे होते हैं। हाँ यहाँ बैठे होते हैं। हाँ जी, तो आज तो खैर नहीं है। हम ये गाड़ी में ही जाते हैं आगे की तरफ। बस बैर यहीं से दिखा दो उनको थोड़ा सा, बस आगे ना। कोई बहुत कीचड़ है, छोड़ो उतरते नहीं जाते हैं, थोड़ा सा दिखाते हैं अपने व्यूअर्स को। ये देखें खड़ी है, नज़ारा बोट भी भी करेंगे। खड़ी है, ये देखें। लोग यहाँ से बोट में भी बैठ के इधर उधर जाते हैं। ये हम पहुंच चुके हैं। हाँ जी, तो आपको ये दिखाते हैं आप व्यू इधर का। तो ये देखें जी, हम आ चुके हैं ये रावल डैम की बैक साइड पे। तो ये देखें कितना अच्छा व्यू है इधर से। यहाँ पे लोग वो उस साइड पे जाते हैं, जाके शिकार करते हैं मछली का। आज तो बारिश लगी हुई है, खैर कोई भी नहीं है, लेकिन तो ये देखिए जी, ये बारिश की वजह से पानी भी बहुत आगे तक आया हुआ है। ये देखें कितना अच्छा व्यू है। आप लोग भी यहाँ विज़िट करें, ख़ासकर जो लोग मछली का शिकार करना चाहते हैं वो लोग आए इधर डैम की बैक साइड पे। ये देखें माशाल्लाह कितना अच्छा नज़ारा है ये। तो ये देखें, इसको आप एक मिनी जज़ीरा भी कह सकते हैं, मिनी आइलैंड। छोटे छोटे आइलैंड बने हुए हैं बीच में, और ये वॉकिंग ट्रैक है, ये उधर जाने के लिए। आप जाएं, जाके मछली का शिकार करें जो लोग इस चीज़ के शौकीन हैं। तो चलें, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आपको वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।